मैं जो ये जो सेट आप देख रहे हो, इसमें को भी इस सेट को मैं ओनली बोर्ड ले आया था कस्टमर से, मेरे पास सेट नहीं था। मैं म्यूट पिन ओपन कर देने से बाद मेरा सेट साउंड आ गया। बात की है, ये ऐड पढ़ के गर्ल्स विल बी इंटरेस्टेड इन वर्किंग विद अस। जरूर इंटरेस्टेड होंगी सर। सर ये देख लो मैं म्यूट पिन कैसे ओपन कर दिया। फिरदौस महल में ड्राइवर की जरूरत